सिर्फ 2,000 रुपये में शुरू करो और 30 दिन में कमाई शुरू। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं एग्री नेक्स्ट नितेश। अगर आप घर बैठे कम खर्च में बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो मुर्गी पालन आपके लिए सबसे बेहतरीन ऑप्शन है। शुरुआत में 10 से 20 चूजे खरीदें, उन्हें साफ और हवादार जगह पर रखें और सही दाना और पानी दें। सिर्फ 30 से 35 दिन में मुर्गी तैयार हो जाती है। एक मुर्गी 200 से 300 रुपये में बिकती है और 20 मुर्गियों से 4,000 से 6,000 तक कमाई हो सकती है। देसी मुर्गी पालन करेंगे तो और ज़्यादा फायदा मिलेगा। अगर आप भी गांव में रहकर पैसा कमाना चाहते हैं तो चैनल एग्री नेक्स्ट नितेश को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।